Hello students, welcome to Raj Malhotra's IS. This is the Focus Prelims 2020 series in which we cover the current affairs in the form of MCQs. Today we will be discussing the current affairs of September 2019, week 2. The first question is, consider the following statements regarding the Krishna River. Krishna River news mein tha September mein because there was a dispute. Krishna River ko leke dispute tha, water dispute. To isliye news mein tha. So the first is the Krishna River is the fourth biggest river in terms of water inflows and river basin area in India. So kya ye India ka fourth biggest river hai in terms of water inflows? Second hai, the Krishna River originates in the Western Ghats near Mahabaleshwar in the state of Maharashtra in central India. Kya ye Western Ghats mein near Mahabaleshwar Maharashtra mein origin karta hai iska? And third, Krishna water dispute began with the erstwhile Hyderabad and Mysore states and later continuing between successors Maharashtra, Karnataka and Andhra. So, kya ye itna purana jo hai dispute hai ki Hyderabad and Mysore ki states mein tha, baad mein phir ye successor states mein dispute raha hai. So, isme bhi hame correct options dekhne hain. To isme sare ke jo sare options hain wo aapke paas sahi hain. Krishna se bade rivers hain Ganga, Brahmaputra and Godavari. And fourth where Krishna hua. And yes, it originates from Maharashtra. And then ye Karnataka, Telangana and Andhra mein se nikalta hai. Andhra ke baad ye phir ye drain hota hai sea mein. Fourth, jo third hai, that is right. Bahut purana dispute hai. Pehle Hyderabad, Mysore mein hota tha. Phir Maharashtra, Karnataka, Andhra mein. Phir Andhra ki bifurcation hui hai, Telangana. Ab to phir char states jo hai iske andar involved hai. To D all of the above hai. अब इशू अब करंटली क्या चल रहा है अब ये स्टेट जो वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल है ये तो 1969 में बना था अंडर द इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट 1956 तो तीन रिवर तीन जो स्टेट्स हैं उनमें ये पानी डिवाइडेड था अब आंध्रा में से तेलंगाना निकला है तो द अदर स्टेट्स आर सेइंग कि आंध्रा अपने हिस्से में से ही तेलंगाना को पानी दे अलग से जो है अवेलेबल नहीं होगा तो ओरिजिन होता है महाराष्ट्र में इसका और मर्ज करता है फिर ये बे ऑफ बंगाल में इसका जो पानी जाता है और ये चार स्टेट्स में से निकलता है इट इज एन ईस्ट फ्लोइंग रिवर नेक्स्ट इज कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग द मार्केट इंटरवेंशन प्राइस स्कीम इट इज अ प्राइस सपोर्ट मैकेनिज्म इंप्लीमेंटेड ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ स्टेट गवर्नमेंट्स क्या स्टेट गवर्नमेंट के रिक्वेस्ट करने पे ये इंप्लीमेंट होता है MIPS दूसरा इट इज एन एडहॉक स्कीम under which are included horticultural commodities and other perishable agricultural commodities which are not covered under the MSP. So, kya ek ad hoc scheme hai jisme horticulture ya do dusri perishable agricultural commodities hain wo cover hoti hain jo MSP ke andar cover nahi hoti hain. Third, ye scheme hum tab implement karte hain when there is at least 10% increase in production and 10% decrease in प्रोडक्शन इनमें से कुछ भी होता है प्रीवियस नॉर्मल ईयर के कंपैरेटिवली तब हम इसे लागू करते हैं एंड लॉसेस आर कवर्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें भी हमें करेक्ट ऑप्शन देखना है पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है जो स्टेट गवर्नमेंट है वो रिक्वेस्ट करती है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि मार्केट इंटरवेंशन प्राइस स्कीम जो है वो इंप्लीमेंट की जाए Second is also right, जो perishable agricultural commodities हैं, agricultural commodities हैं, जो MSP के under cover नहीं होती हैं, वहाँ पे फिर इसे लाया जाता है. Third is also right, जबकि ज़्यादा increase हो जाए, 10% से ज़्यादा या 10% से नीचे price गिर जाए, तब फिर interference की ज़रूरत होती है कि ज़्यादा price जो है वो destabilize ना हो, तो फिर इसे हम implement करते हैं. Fourth is wrong क्योंकि जो इसका खर्चा है जो burden है ये central और state government में 50-50 के ratio में divided होता है so 1, 2, 3 जो है वो correct है fourth जो है आपके पास गलत option है next is इसका solution तो हमने देख ही लिए सारे जो points हम discuss कर ही चुके हैं implement करता है इसको department of agriculture and cooperation जो भी losses होंगे center और state जो है वो equally divide करता है और जब ये स्कीम इंप्लीमेंट होती है ये उसी स्टेट में होती है जिसने इसके लिए रिक्वेस्ट किया होता है सेंट्रल गवर्नमेंट को तो ये काफी जो एप्पल्स किन्नू माल्टा गार्लिक ऑरेंजेस ये काफी में जो है ये स्कीम इंप्लीमेंट की जा चुकी है नेक्स्ट इज AITIJ इज रिलेटेड टू विच ऑफ द फॉलोइंग एसोसिएशन एंड ऑर्गेनाइजेशन AITIJ जो है ये किससे रिलेटेड है RCEP आसियान USMCA या ब्रिक्स
तो जो AITIGA है इट इज रिलेटेड टू आसियान, तो ये भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब ये क्या है, एशियन इंडियन फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है, उससे रिलेटेड है ये। तो फ्री ट्रेड एरिया है जो 10 आसियान के मेंबर स्टेट्स और इंडिया के बीच में है, ये 2010 में फोर्स में आया था। लेकिन अब इस पैक्ट के अंदर दोनों ट्रेडिंग पार्टनर्स ने बोला था, टाइमलाइन सेट की थी कि दोनों जो है अपना जो ड्यूटीज है उसे एलिमिनेट करेगी धीरे धीरे। एंड प्रीलिमिनरी आसियान डाटा ये बोलता है कि इंडिया का जो टू वे ट्रेड है आसियान का, वो 9.8% से बढ़ा है, 73.6 बिलियन डॉलर से अब 80.8 बिलियन डॉलर हो चुका है। अब इसके टर्म्स जो है वो रीनेगोशिएट करने की बात हुई है, क्योंकि इंडिया ने जितना सोचा था उतना इस FTA से इंडिया को भी फायदा नहीं मिल पाया है। नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग फॉल आर्मी वर्म। तो फॉल आर्मी वर्म FAW, इट फीड्स मेनली ऑन द मेज क्रॉप। सेकेंड, इट इज द नेटिव ऑफ ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल रीजन ऑफ द अमेरिकाज। इट कैन स्प्रेड अक्रॉस लार्ज ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड एज इट कैन फ्लाई ओवर लार्ज डिस्टेंसेस। तो फ्लाई आर्मी होम जो है ये फसल को खराब करता है। पहला स्टेटमेंट गलत है। ये इसका एक मेन जो दिक्कत है फॉल आर्मी वर्म का, कि ये मल्टीपल क्रॉप्स जो है उस पे फीड करता है, सिर्फ मेज पे नहीं, और भी जो क्रॉप्स हैं उसको ये डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। एंड इट इज राइट कि इट इज नेटिव ऑफ द ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल रीजन ऑफ द अमेरिकास, इट इज राइट। थर्ड इज ऑल्सो राइट कि ये बहुत सारी फसल को खराब करता है, क्योंकि इट कैन फ्लाई ओवर लार्ज ट्रैक्ट्स ऑफ लैंड। तो 2 एंड 3 जो है इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शंस हैं। इंडिया में फर्स्ट टाइम इसे कर्नाटका में रिपोर्ट किया गया था, और 6 महीनों में ये कितने 50% ऑफ द कंट्री में आ चुका है। मिजोरम, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिल, आंध्रा सब कंट्रीज ने इन्फेस्टेशंस का जो है रिपोर्ट किया था। अब ये डेंजरस क्यों है, क्योंकि पॉलीफेगस है। पॉलीफेगस का मतलब होता है ये अलग अलग टाइप का खाना खा सकते हैं, ठीक है, और काफी काफी दूर तक ये जो है फ्लाई भी कर सकते हैं। और इन अब 80 तरह की क्रॉप्स जो हैं मेज से लेके शुगर केन तक, उन पे इनके अटैक की जो रिपोर्ट्स आ चुकी हैं। इंडिया में मेज, सोरगम, जैसे हम जवार बोलते हैं, शुगर, इस पे इन्होंने जो है इम्पैक्ट किया है, काफी जो आउटपुट जो है उसको ये प्रभावित करता है। तो सबसे पहले इसे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में भी डिटेक्ट किया गया था, उसके बाद चाइना, थाईलैंड, मलेशिया, श्रीलंका, इंडिया, सब जगह है जो इसने इम्पैक्ट डाला है। नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग दी बेसल कन्वेंशन। तो बेसल नॉर्म्स बैंकिंग वाली डिफरेंट है, बेसल कन्वेंशन अलग है। बेसल जो है स्विट्जरलैंड में एक जगह है, इसलिए उसका नाम बेसल कन्वेंशन है। तो इट इज एन ट्रीटी that was designed to reduce the movement of hazardous waste between nations and specifically to prevent transfer of hazardous waste from developed to less developed countries. तो ये international treaty क्या hazardous waste की movement को restrict करने के लिए था, and specifically जो hazardous waste developed countries, less developed countries में dump करती थी उसे रोकने के लिए था। सेकेंड, इट मेनली एड्रेसेस द मूवमेंट ऑफ रेडियो एक्टिव वेस्ट। क्या ये स्पेशली रेडियो एक्टिव वेस्ट पे फोकस करती है? एंड थर्ड, एक बेसल बैन अमेंडमेंट है 1995 की, अ ग्लोबल वेस्ट डंपिंग प्रोहिबिशन हैज बिकम एन इंटरनेशनल लॉ आफ्टर क्रोशिया। तो क्रोशिया ने इसको साइन किया है, 97th कंट्री हो गई है जिसने रेटिफाई किया है। तो क्या ऐसा हुआ है और क्या ये एक इंटरनेशनल लॉ अब बन चुका है? तो इसमें पहला हमारे पास बिल्कुल सही है, बेसल कन्वेंशन पढ़ते ही आपके दिमाग में हजार्डस वेस्ट आना चाहिए, तो उसकी मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए है। लेकिन ये रेडियो एक्टिव वेस्ट को एड्रेस नहीं करता है, बिल्कुल नहीं करता है। तो फिर सेकेंड ऑप्शन गलत है, थर्ड राइट है। बेसल बैन अमेंडमेंट आया है ग्लोबल वेस्ट डंपिंग प्रोहिबिशन के लिए, तो 1 एंड 3 इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है। बेसल बैन अमेंडमेंट में उनने अडॉप्ट किया है जो बेसल कन्वेंशन की पार्टीज हैं, तो हजार्डस वेस्ट जो है उनके काफी ज्यादा एनवायरनमेंट पे और ह्यूमन हेल्थ पे इम्पैक्ट होते हैं, तो उसकी मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए इसे बनाया गया है। और इसके अलावा पहले ये था कि जितने भी डेवलप कंट्रीज थे, डेवलपिंग कंट्रीज को या लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज को अपना डंपिंग ग्राउंड की तरह समझती थी। तो जो बेसल बैन अमेंडमेंट है इसने हजार्डस वेस्ट के एक्सपोर्ट को भी प्रोहिबिट किया है, जिसमें कि इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, ऑब्सोलीट शिप्स जो हैं वो प्रोहिबिटेड है फ्रॉम द 29 वेल्दीएस्ट कंट्रीज ऑफ द OECD टू द नॉन OECD कंट्रीज। तो
तब ये एक तरीके का इंटरनेशनल लॉ बन गया है क्रोशिया के इसको साइन करने के बाद. नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग अफ्रीकन स्वाइन फीवर. तो अभी कोरोना वायरस था, फिर स्वाइन फ्लू आ गया, अब अफ्रीकन स्वाइन फीवर आ गया. नाउ देयर इज अ हेंता न्यू काइंड ऑफ वायरस दैट हैज बीन फाउंड इन चाइना, बट थैंकफुली दैट डज नॉट ट्रांसमिट फ्रॉम ह्यूमन टू ह्यूमन, बट देयर हैज बीन अ फर्स्ट डेथ इन दैट वायरस. सो अब हम अफ्रीकन स्वाइन फीवर करेंगे एंड आई होप यू ऑल आर राइट नाउ सिटिंग इन योर होम एंड कोई भी बाहर नहीं जा रहा है, कोई ये देखने नहीं जा रहा है बाहर की क्या चल रहा है, लोग निकल रहे या नहीं निकल रहे. ठीक है, क्योंकि जो निकल रहे हैं फिर पुलिस उन्हें अपने तरीके से फिर अंदर ले जा रही है. सो फर्स्ट इज ASF इज नॉट अ थ्रेट टू ह्यूमन बींग्स सिंस इट ओनली स्प्रेड फ्रॉम एनिमल टू अदर एनिमल्स. तो क्या ASF जो है अफ्रीकन स्वाइन फीवर है, ये ह्यूमन्स में नहीं आता है. दूसरा, although it has spread to other countries, was most of its impact has been in Africa. कि चाहे ये काफी countries में आया है लेकिन इसका main impact Africa में ही है. Third, the mortality is close to 100% as since the fever has no cure, the only way to stopping it is spreading is by culling the animals. तो क्या इसका कोई इलाज नहीं है 100% जो इसका mortality rate है, क्योंकि इसके लिए कोई भी इलाज नहीं है और इनको रोकने का तरीका है कि उन एनिमल्स को मार दिया जाए. तो इसमें पहला स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है, थैंकफुली इट डज नॉट गो फ्रॉम ह्यूमंस फ्रॉम एनिमल्स टू ह्यूमंस. सो बट सेकेंड इज रॉन्ग, इट इज नॉट, इट डज नॉट हैव इट्स इफेक्ट इन अफ्रीका, फिलीपींस में, चाइना में, हर जगह इसका काफी ज्यादा इम्पैक्ट रहा है. थर्ड इज राइट कि इसका मोर्टेलिटी रेट क्लोज टू 100% है. सो 1 and 3 जो है इसमें करेक्ट आंसर है आपके पास. ये काफी हाईली कंटेजियस या फेटल एनिमल डिजीज है जो कि डोमेस्टिक और वाइल्ड पिग्स को इन्फेक्ट करता है, जिससे कि हैमरिक फीवर हो जाता है एंड दे डाई. फर्स्ट ये अफ्रीका में आया था जिसके कारण इसका नाम अफ्रीकन स्वाइन फीवर है और इसको रोकने का एक ही तरीका है कि जो एनिमल्स इन्फेक्टेड हैं उन्हें मार दिया जाए. तो इसका बहुत ज्यादा हाई पोटेंशियल है ट्रांसबाउंड्री स्प्रेड का. नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना, द प्रोग्राम इज मेंट टू प्रोवाइड फॉर द वेलफेयर ऑफ पीपल अफेक्टेड बाय माइनिंग रिलेटेड ऑपरेशंस यूजिंग द फंड्स जनरेटेड बाय द डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन. तो क्या जो प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना है, इसका जो मेन मकसद है ये है कि वेलफेयर प्रोवाइड करना उन लोगों को जहां पे माइनिंग रिलेटेड ऑपरेशंस हुए हैं, और वेलफेयर करने के लिए पैसे आएंगे वो आएंगे जो कि डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन पैसा इकट्ठा करेगा. दूसरा है, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशंस वर इंस्टीट्यूटेड अंडर द माइंस एंड मिनरल्स डेवलपमेंट रेगुलेशन अमेंडमेंट एक्ट 2015. क्या ये इस एक्ट के अंडर बने थे. एंड DMF's मैनर ऑफ ऑपरेशन इज डिफाइंड अंडर द एक्ट टू बी फॉलोड बाय द स्टेट गवर्नमेंट्स. और डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशंस काम कैसे करेंगे, क्या ये भी एक्ट में डिफाइंड है. तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना है कि जहां पे खनिज पाए जाते हैं, जहां पे माइनिंग होती है, वहां के लोगों के कल्याण के लिए स्कीम है ये. और पैसे कहां से आएंगे, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन. डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन को भी जितने भी माइनिंग ऑपरेशन होते हैं उनसे जो कमाई होती है, रेवेन्यू आता है, उनमें से कुछ हिस्सा जो है वो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन को दिया जाता है. और ये DMFs आए कहां से हैं, माइंस एंड मिनरल्स अमेंडमेंट एक्ट 2015 से. इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट जब आप ट्राइबल एरियाज और माइनिंग वाले एरियाज की डेवलपमेंट की बात करेंगे. थर्ड इज रॉन्ग, DMFs का मैनर ऑफ ऑपरेशन जो है वो कंसर्न्ड स्टेट डिसाइड करती है, एक्ट में नहीं दिया गया है. सो 1 and 2 जो है इसमें करेक्ट ऑप्शंस हैं हमारे पास. अब किस टाइप का आपको जरूरत हो सकती है उस एरिया में जो खनिज वाले एरियाज हैं, ड्रिंकिंग वाटर, हेल्थ, वुमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर, एजुकेशन, कोई भी ऐसी चीजें हैं उसके लिए ये स्कीम जो है काम करती है. तो लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल लाइवलीहुड्स बनाने की बात की जाती है इसमें, कि जो माइनिंग एरियाज के लोग हैं, एक बार माइनिंग होगी चलेगी, वहां पे आप इतना एरिया डिस्ट्रॉय करके जाते हैं, वहां पे रिहैबिलिटेशन कैसे करना है, वो सब इस स्कीम के अंडर होता है. नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग पैंगोंग सो लेक. First, it is a freshwater lake. Second, it is formed by the Tethys geosyncline. Third, India has partial control over the lake and partial control lies with Nepal. तो इसमें हमें incorrect option देखना है. तो Pangong So lake जो है ये salt water lake है. It is not a freshwater lake. तो ये incorrect है. It is formed from the Tethys geosyncline. पहले Tethys Sea होती थी, वो वहाँ से अब नहीं है. वहाँ पे geosyncline create हुई है. वहीं पे Pangong So lake है. So second is right, third is wrong.
पार्शियल कंट्रोल इंडिया के पास है और बाकी का जो कंट्रोल है वो चाइना के पास है, तो हमें इनकरेक्ट ही पूछा गया है, तो 193 जो है इसमें इनकरेक्ट ऑप्शन है. तो पैंगोंग लेक जो है लोकेटेड इन हिमालयस एट द हाइट ऑफ अप्रोक्सीमेटली 4350, 45 किलोमीटर हमारे पास है, 90 किलोमीटर चाइना के पास है और ये एक सॉल्ट वाटर लेक. उसके अलावा हमें इसमें ये भी देखना है कि जो चुशुल है, एक जगह है चुशुल अप्रोच काफी न्यूज में रहता है, जो लेक था ये भी इसीलिए न्यूज में ही था. तो अब इंडिया, जब प्राइम मिनिस्टर मोदी इंडिया में आए हैं तो उन्होंने इंडो चाइनीज रिलेशन को इम्प्रूव करने के लिए, बॉर्डर टेंशन को कम करने के लिए बॉर्डर पर्सनल मीटिंग्स के लिए एरियाज बनाए थे, डेजिग्नेट किए थे. तो अब वो बॉर्डर पर्सनल मिलते हैं, डिस्कशन करते हैं कि बॉर्डर टेंशन कम हो, तो वो पांच एरियाज डेजिग्नेटेड है इंडिया में, जिसमें से एक है चुशुल लद्दाख में जहां पे ये लेक है, देन देयर इज नथुला सिक्किम में, बमला पास अरुणाचल प्रदेश में, किबीथू अरुणाचल प्रदेश में, एंड दौलत बेग ओल्डी डीबीओ लद्दाख के अंदर. तो ये हमें जरूर याद रखने हैं कि एक बॉर्डर पर्सनल मीटिंग्स नाम की चीज है जो मोदी जी लेके आए थे बॉर्डर टेंशन को रिड्यूस करने के लिए, जहां पे इंडिया चाइना के जो लोग हैं, जो अपने बॉर्डर पे लोग रहते हैं वो मीटिंग्स करते हैं. तो ये वो पांच जगहें हैं, तो चुशुल अप्रोच जो है वो वहीं से न्यूज में आता है. लास्ट क्वेश्चन इज द टर्म बैम्बूनॉमिक्स इज रिलेटेड टू विच ऑफ द फॉलोइंग. बैम्बूनॉमिक्स किससे रिलेटेड है? It is use of bamboo crop to improve income in low income regions. It is a movement to combat desertification and climate change which will involve the tribal community of India. It is the use of bamboo residue to create artificial fuels and none of the above. तो जो bamboonomics है ये related है combat desertification से and climate change, जिसमें bamboo production को use किया जाएगा, जिसमें कि ट्राइबल कम्युनिटीज हैं जो काफी इसमें एक्सपर्ट होती हैं, तो ट्राइबल कम्युनिटीज को एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगी, मनी भी जनरेट होगी एंड क्लाइमेट चेंज और डेजर्टिफिकेशन से भी फाइट कर पाएंगे. तो उसके लिए बैम्बूनॉमिक्स जो है वो काफी न्यूज में रहा था. ये जो हमारा COP14 है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज ऑफ UNCCD, यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन ऑन कॉम्बैटिंग डेजर्टिफिकेशन है, उसमें ये टर्म आया था. एंड ये इंश्योर करेगा कि लाइवलीहुड भी मिलेगा ट्राइबल्स को और ये किसी भी तरीके से एनवायरनमेंट को भी जो है हार्म नहीं करेगा. ट्राइबल्स जो है दे आर काफी एक्सपर्ट इन दी बैम्बू प्रोडक्शन, तो उसी को यूज करते हुए आप क्लाइमेट चेंज और डेजर्टिफिकेशन को भी फाइट करेंगे और लाइवलीहुड जो है उनके लिए सस्टेनेबल भी क्रिएट करेंगे ट्राइबल्स के लिए. सो दीज वर द क्वेश्चंस फॉर टुडे. कीप ऑन रिवाइजिंग एंड स्टे सेफ.